हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ आना बंद हो गया है या फिर कम आवाज़ आता है तो फ्रेंड्स आज मैं इस वीडियो में आपको दो सेटिंग बताऊंगा और दोनों सेटिंग करने के बाद आपके फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ इतना गुना तेज़ बढ़ जाएगा कि फ्रेंड्स आप खुद देखकर चौंक जाएंगे। तो फ्रेंड्स दोनों सेटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप अपने मोबाइल के सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे ही अपन फ़ोन का सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पर नीचे में आ जाइएगा और नीचे में फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग का। यहाँ पर फ्रेंड्स एडिशनल सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी का। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो ऊपर में यहाँ पर देखिएगा आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हेयरिंग का। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है, ये आपके फ़ोन में यहाँ पर ऑफ होगा तो आपको यहाँ से इसको ऑन कर देना है। ऑन करने से फ्रेंड्स ये होगा कि आपके फ़ोन के स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम होगा यहाँ से वो ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रहा फर्स्ट सेटिंग और मैं आपको सेकंड सेटिंग बताने वाला हूँ। वो करने के बाद आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ इतना गुना फ्रेंड्स तेज़ बढ़ जाएगा, आप खुद देखकर चौंक जाइएगा। तो फ्रेंड्स वो सेटिंग करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। उस एप्लीकेशन का नाम मैं वीडियो के लास्ट में बता दूंगा या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस एप्लीकेशन का लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे ही इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स अलाउ मांगेगा, तो यहाँ पर अलाउ आपको दे देना है। यहाँ पर देखिए अलाउ मांग रहा है तो यहाँ पर आपको अलाउ दे देना है। और यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर बूस्टर लिखा हुआ होगा, ये ऑफ होगा तो आपको यहाँ से ऑन कर देना है। यहाँ पर ऑन करने के बाद यहाँ पर देखिए कि फ्रेंड्स आपको चार ऑप्शन देखने को मिल रहा है, 125%, 150%, 175% एंड लास्ट में फ्रेंड है मैक्स। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अभी आपको नहीं आना है, मैं आपको बारी बारी से बता देता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स 125% पर आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद आप देख लीजिएगा कि पहले से आवाज़ आपको सही आ रहा है या नहीं। अगर सही नहीं आएगा तो फ्रेंड्स आपको बाद में 150% पर सिलेक्ट करना है। इसी तरह से फ्रेंड्स आप बारी बारी से सिलेक्ट करके देख सकते हैं। अगर फ्रेंड्स फिर भी सही नहीं आ रहा है, आप 175% पर सिलेक्ट करते हैं, अगर फिर भी आपका आवाज़ सही देखने को नहीं मिल रहा है तो फ्रेंड्स आप लास्ट में यहाँ पर मैक्स पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स मैक्स पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही फ्रेंड्स आप मैक्स पर क्लिक करते हैं तो फ्रेंड्स आपके फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ इतना गुना बढ़ जाएगा, इतना गुना तेज़ आने लगेगा कि आप ही देखकर चौंक जाइएगा। तो फ्रेंड्स इस एप्लीकेशन को मैं भी यूज करता हूं, तो आप एक बार यूज करके देख लीजिएगा, आपके फ़ोन का स्पीकर पहले से काफ़ी ज़्यादा ठीक हो जाएगा। तो यहाँ से फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं कि इस एप्लीकेशन को आप कैसे डाउनलोड करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आप प्ले स्टोर में आ जाइएगा और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स ऊपर में यहाँ पर सर्च कीजिएगा सुपर वॉल्यूम बूस्ट। यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे ही लिखते हैं, यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे ही आप लिखते हैं सुपर वॉल्यूम तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स नीचे में आ गया है लिख कर सुपर वॉल्यूम बूस्ट। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर फ्रेंड्स लोड ले रहा है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको वो एप्लीकेशन आ जाएगा। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से फ्रेंड्स वो एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं पहले से डाउनलोड करके रखा हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसका रेटिंग, यहाँ पर फ्रेंड्स इसका रेटिंग 4.5 है। तो ये एप्लीकेशन काफ़ी अच्छा है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्रेंड्स मैं लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।